Good morning, children, and welcome back. Today we are going to move ahead with the topic adaptations in desert habitat. Now, in this topic, we are going to discuss about the plants as well as the animals which you can find in the desert habitat and what all adaptations we can see in those animals as well as plants. Fine, children? So, first of all, children, desert. Desert ka matlab kya? What kind of climate do the deserts have? Deserts, they have got very hot and very dry kind of climate. वहाँ पे बारिश बहुत scarce होती है, बहुत कम होती है, ना के बराबर, right? So in these kind of environment, in this kind of climatic conditions, the most common animal that is found over here in these deserts is camel. Right, whenever we are talking about the desert, the first animal that comes into our mind is camel only. Camel, it is also known as the ship of the desert. It is mainly used for transportation also. This particular animal, it is used in the desert areas. Now, what are the specific features? What are the various adaptive features which are found in the camel because of which it is able to survive in this hot and dry climate? Right, so that we are going to discuss. Now, first of all, we will have a look at the physical features. Physically, camel ke paas mein kaun-kaun se aise body features hain jiski wajah se wo yahan pe desert mein survive kar paata hai, right? Jee paata hai. Clear? Now, see, the first thing is the foot, jo uske pair hote hain, pair, वो बहुत ज़्यादा लार्ज होते हैं, चौड़े होते हैं, एंड दे आर हैविंग अ पैड लाइक सोल. पैडेड होता है, मतलब कुशन सॉर्ट ऑफ होता है. क्लियर? उसका जो सोल होता है, इट इज़ हैविंग अ पैड लाइक फोम. ठीक है, जो क्या करता है, इट हेल्प्स द कैमल टू वॉक प्रॉपरली एंड ऑल्सो टू वॉक फास्ट इन द सैंड. स्लिपरी सैंड होती है. आप सैंड में कभी अगर आप गए हो डेजर्ट एरियाज़ में, तो आप नोटिस किया होगा आपने कि वी आर नॉट एबल टू वॉक प्रॉपर, वी आर नॉट एबल टू वॉक फास्ट इन द सैंड. हम सैंड में, मिट्टी में जो रेत होती है, उसमें हम जल्दी जल्दी नहीं चल पाते. हार्डली वी फर्स्ट कीप आवर 1 feet एंड देन हार्डली वी आर एबल टू मूव आवर नेक्स्ट फीट. सो वी कांट वॉक फास्ट इन द सैंड. So in such kind of slippery sand, the camel, it is very easily able to walk because of this padded sole, right? और उसकी वजह से ही क्या है कि इसके जो पैर होते हैं वो sink नहीं करते, they do not sink into the sand, right? And this is the thing because of which it is able to walk fast, right? One more thing is over here, the camel के पैर देखें आपने, बहुत लंबे लंबे होते हैं. कैमल, इट हैज़ गॉट लॉन्ग लेग्स. सी द लेग्स, दे आर सो लॉन्ग. अब इसका भी एक मेन फंक्शन है कि उसके जो लेग्स होते हैं लॉन्ग क्यों होते हैं? टू कीप द हीट अवे फ्रॉम इट्स बॉडी, राइट? हीट को उसकी बॉडी से दूर रखने के लिए दीज लेग्स आर बेनिफिशियल. सो अगेन, दिस इज़ वन मोर अडेप्टिव फीचर दैट इज़ फाउंड इन द कैमल. देन हियर यू कैन सी ये क्या है? This is the hump of the camel. This is the hump, right, which is found in the camels. Now, this is the place where the camel, what it does in this hump, it stores the fat, right? वो fat को store करता है. जो भी वो खाना खाता है, उसका जो fat का है जो content, वो उसमें hump में store करके रखता है. क्यों store करके रखता है? Now, see what happens in the desert area. Sometime the animal, it is able to find the food. Whereas some difficult times are there when the animal is not able to find the food at all. बहुत दूर दूर तक चले जाएँ तब भी दूर दूर तक कहीं खाना नहीं मिल पाता है. So during those times, the fat which has been stored over here in this hump, the camel utilizes this fat as its food. ये food की तरह use होता है इस fat, right? और ये energy provide करता है camel को. Even the camel, it can survive without water for several days. ये कहा जाता है कि it can live without water for say about 10 to 12 days. It can easily live without water. Again, the energy to live without water, right, as well as the food, it comes from this hump. यहाँ पे जो store है food का,
फैट कंटेंट का, यहाँ से एनर्जी मिलती है बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए काम करने की कैमल को, राइट। देन द कैमल इट इज़ हैविंग लॉन्ग आईलैशेस। आईलैशेस जो होती हैं कैमल की वो बहुत लंबी लंबी सी होती हैं, बड़ी बड़ी होती हैं। इनका क्या मेन फंक्शन है, ये क्या करती हैं, टू प्रिवेंट द सैंड फ्रॉम एंटरिंग इन टू द आईज। अब डेजर्ट एरियाज़ में व्हाट हैपेंस, द सैंड स्टॉर्म्स दे आर वेरी कॉमन। रेतीला जो तूफान होता है वो बहुत ज़्यादा, विच इज़ नोन एज सैंड स्टॉर्म, इट इज़ वेरी वेरी कॉमन इन द डेजर्ट एरियाज़। तो जब ये सैंड स्टॉर्म चलता है तो जो सैंड है इट डज़ नॉट गेट इन टू द आईज ऑफ द कैमल, सो दीज आईलैशेज दे प्रोटेक्ट द आईज, राइट। इन दिस वे दे दीज लॉन्ग आईलैशेज दे आर मेंट फॉर प्रोटेक्टिंग द आईज, दे डू नॉट अलाउ द सैंड टू एंटर इन टू द आईज ऑफ द कैमल, राइट। ऑल्सो दीज आईलैशेज दे प्रोटेक्ट द आईज ऑफ द कैमल फ्रॉम द हार्श सन रेज, ठीक है। देन द फोर्थ अडेप्टिव फीचर, नोस्ट्रिल्स। नाउ सी द कैमल इट इज़ हैविंग स्लिट लाइक नोस्ट्रिल्स, मतलब फ्लैप होते हैं यहाँ पे। द कैमल इट कैन क्लोज एंड ओपन इट्स नोस्ट्रिल्स एज पर इट्स यूज, जैसे नीड है उसके अकॉर्डिंग कैमल जो है अपनी नोस्ट्रिल्स को बंद और खोल सकता है। Now what happens, as I told you about the sandstorms which are very common in these desert areas, तो जब sandstorm चलता है तो nostrils में भी sand जा सकती है, right? So during these times the camel it closes its nostrils, right? It closes its nostrils so that the sand it does not enter into its nose, clear? ये एक और adaptive feature है, physical feature it is. Now the last physical feature it has got thick lips. Camel के जो lips होते हैं they are very thick. अब क्यों thick होते हैं, because it has to eat the cacti. Cacti it is the most common plant which a person can find in the desert area. तो ये जो cacti होता है it is also very hard. So to eat this kind of plant its lips they have been adapted and they have become thick, right. Now we are going to discuss about the water saving methods. How does the camel save water? Since they are living in a desert area, they do not have water, they remain in water scarcity, so they have to conserve the water whatever they are having right now. Jitna bhi amount of water they are having, they have to conserve that inside their bodies. So how do they do that? Now see what happens. The first is little and thick urine. Camel jo hote hain, they pass out very little urine, right? And the urine it is also very thick as compared to the urine which is of most of the animals. Urine mein jyada kya hota hai, most content inside the urine is water, watery hota hai, right? Now this what happens, water to वैसे ही बहुत scarce है desert areas में, तो these animals they cannot afford to lose that much of water, so they pass out the urine very rare, बहुत कम urine pass करते हैं, और जब pass करते हैं that urine it is very thick, clear. Now second is semi dry feces, जो dung pass होता है, right? The dung which is passed out, it is quite dry. It is also not moist, right? It is also deprived of water. Again, they are saving water. Then the third thing, the camel perspires very little. Instead of living in such hot conditions, it perspires very little. Kyunki perspiration se bhi hamari body ka water loss hota hai. Clear? So they cannot again afford to lose the water. So they perspire very little. Now the camel, it can tolerate the high temperature of about 40 to 45 degrees Celsius. Its own body temperature, it increases its body temperature. It can go up to 41 to 42 degrees Celsius. And therefore, जब वो अपनी बॉडी के टेम्परेचर को ही इंक्रीज कर लेता है तो इसलिए perspiration की जो नीड होती है वो कम हो जाती है, राइट। जब हमारी बॉडी का टेम्परेचर अंदर कम है और बाहर का टेम्परेचर जब बहुत ज़्यादा हो जाता है देन वी स्टार्ट परस्पायरिंग, राइट। बट हियर इट इज़ द कैमल इट इज़ हैविंग दिस अडैप्टिव फीचर दैट इट कैन रेज इट्स बॉडी टेम्परेचर, तो उसकी वजह से क्या होता है, इट डज़ नॉट हैव टू परस्पायर, परस्पिरेशन की नीड जो है वो बहुत कम हो जाती है। देन स्लो ब्रीदिंग।
Now see, certain amount of moisture, it is always lost due to evaporation in the respiratory passages. ठीक है, कुछ अमाउंट हमारा मॉइस्चर लॉस होता है रेस्पिरेशन के प्रोसेस में. क्लियर? ड्यूरिंग द ब्रीदिंग. नाउ सी व्हाट हैपेंस, अगर ब्रीदिंग का रेट स्लो होगा तो कम वाटर लॉस होगा. राइट? जो हम एयर को बाहर, आपने देखा है ना, हम जो एयर बाहर थ्रो करते हैं, इट कंटेन्स मॉइस्चर. येस, इट कंटेन्स मॉइस्चर अलॉन्ग विद द CO2 गैस. नाउ दिस मॉइस्चर, तो जितना ज़्यादा रेट कम होगा ब्रीदिंग का, उतना ज़्यादा हम मॉइस्चर को, पानी को कम निकाल पाएंगे. सो दीज एनिमल्स दे हैव अ वेरी स्लो रेट ऑफ ब्रीदिंग. देन फिफ्थ पॉइंट इज दैट वाटर इट इज स्टोर्ड इन द मसल्स. नाउ द कैमल, इट स्टोर्स वाटर इन साइड इट्स मसल्स. जब वाटर अवेलेबल होता है तो ये क्या करते हैं, इनकी मसल्स जो हैं वो स्वेल अप हो जाती हैं. दे स्टोर द वाटर इन साइड दैम एंड दे स्वेल अप. ठीक है, एंड वेन दे आर डिप्राइव्ड ऑफ वाटर, वेन दे शॉर्टेज ऑफ वाटर, वेन नो वाटर इज अवेलेबल टू दैम फॉर अ नंबर ऑफ डेज, देन वॉट डू द मसल्स डू, दे श्रिंक. राइट? दे हैव दिस अडेप्टेबिलिटी, दे कैन श्रिंक कंसिडरेबली. जैसे फिर वाटर अवेलेबल होगा, अगेन दे कैन स्वेल अप. राइट? नाउ वाटर फ्रॉम द फैट ऑफ द हम्प, वो तो अभी हमने डिस्कस किया है कि फैट जो है वो स्टोर रहता है हम्प में. वाइल स्टार्विंग द फैट इज ऑक्सीडाइज्ड. जब खाना नहीं मिल रहा है कैमल को बहुत सारे दिनों तक, देन व्हाट हैपेंस, ये जो फैट है जो हम्प में स्टोर है ये ऑक्सीडाइज होता है. मीन्स ये जो फूड है ये ब्रेक डाउन होता है टू यील्ड द एनर्जी. एनर्जी देने के लिए एनिमल को, एनर्जी एज वेल एज वाटर देने के लिए ये फैट का ब्रेक डाउन होता है. ऑक्सीडाइज होता है मतलब ब्रेक डाउन होता है. राइट? सो दिस वॉज अबाउट द वॉट आर द वेरियस वाटर सेविंग टेक्निक्स. नाउ हीट टॉलरेंस. नाउ एज आई टोल्ड यू दैट द कैमल, इट कैन रेज इट्स टेम्परेचर, इट्स बॉडी टेम्परेचर 4 to 5 degrees Celsius हायर देन द नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर. जितना भी नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है कैमल का, वो उससे 4 to 5 degrees Celsius हायर तक उस टेम्परेचर को वो राइज कर सकता है. वेन इट इज़ हॉटर आउटसाइड, जब बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तो इट इज़ एबल टू रेज इट्स टेम्परेचर विद नो हार्मफुल इफेक्ट. और इस तरीके से वो अगेन इट इज़ सेविंग द वाटर, क्योंकि पसीना आना बंद हो जाता है. देर आर मेनी अदर डेजर्ट एनिमल्स. अब कुछ और भी डेजर्ट एनिमल्स हैं सच एज डेजर्ट रैट, स्नेक्स एक्सेट्रा. अब ज़्यादातर ये डेजर्ट एनिमल्स क्या करते हैं, मिलते हैं बहुत सारे, बट दे हाइड इन द बरोज टू अवॉइड द डे हीट. और रात के टाइम ये बाहर आते हैं फूड की सर्च में. राइट? सो दीज टाइप ऑफ एनिमल्स दे आर ऑल्सो नोन एज नॉक्टर्नल एनिमल्स. राइट? विच कम आउट ड्यूरिंग द नाइट टाइम एंड दे हाइड इन द बरोज अंडर द सैंड. राइट? अंडर द सैंड to prevent themselves from the scorching heat. Clear? Now we are going to discuss about the plants which are found in the desert areas. The most common one is cacti. Right? Cacti, singular is cactus. They are the examples of the desert plants. Now, these cactus, it stores the water in their fleshy tissues and depend on this stored water for to carry out the process of photosynthesis. अब cactus plant में जो है leaves नहीं होती. Mostly हमने देखा है कि green leaves are the ones where the process of photosynthesis takes place, right? But here in the case of cactus, the leaves are not there. But instead the stem, it is fleshy and it is green. So this green and fleshy stem, it carries out the process of photosynthesis. Fine. So these plants, they have been adapted to hot and dry conditions. एक ये adaptation है कि the stem, it is green and fleshy. The leaves of the cacti, they are reduced and they are in the form of spines. Leaves जो हैं वो spines के form में modify हो चुकी हैं. This is again adaptive feature. Right? According to the surrounding, this plant, it has modified itself, it has adapted itself, right? Its leaves, they have been reduced into spines, कांटे. कांटे के form में convert हो गई हैं leaves. They help in, अब इन कांटों का क्या use है? These spines, they help
इन रिड्यूसिंग द लॉस ऑफ वाटर, क्योंकि अगर लीव्स होंगी तो क्या होगा, ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस भी होगा, ट्रांसपिरेशन के प्रोसेस में वाटर लॉस होता है, तो इस वाटर लॉस को बचाने में ये स्पाइंस हेल्प करते हैं। द ग्रीन लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स दैट वी सी इन दीज, दिस इज़ बेसिकली स्टेम। ये जो हमें लीफ लाइक स्ट्रक्चर अगर हमें लगता है कि ये ग्रीन ग्रीन है तो लीव्स ही होंगी, पर ये है स्टेम। फोटोसिंथेसिस यही स्टेम्स कैरी करते हैं, फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है इन्हीं स्टेम्स में होता है। क्लियर? द स्टेम इट इज ऑल्सो कवर्ड विद अ थिक वैक्सी लेयर। ठीक है, ये स्टेम्स भी जो हैं ये कवर हैं एक वैक्सी लेयर पे, जो हेल्प करते हैं वाटर को रिटेन करने में, वाटर को अब्जॉर्ब करने में। कैक्टाई दे हैव लॉन्ग रूट्स। वन मोर एडेप्टिव फीचर, दीज कैक्टाई दे हैव वेरी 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 लॉन्ग एंड डीप रूट्स विच गो डीप डाउन इन टू द सॉइल फॉर अब्जॉर्बिंग द वाटर। इनके जो रूट्स होते हैं वो बहुत नीचे और बहुत दूर दूर तक फैले हुए होते हैं टू अब्जॉर्ब द वाटर, कि जहाँ पे भी पानी मिल जाता है दूर दूर तक इसलिए फैले होते हैं कि जहाँ पे ये ग्रो कर रहे हैं वहाँ पे हो सकता है पानी नहीं हो या जो था वो इन्होंने ले लिया, यूटिलाइज कर लिया, तो इनके रूट्स जो हैं वो दूर दूर तक जाते हैं सो दैट आसपास कहीं पे भी अगर पानी हो तो दे कैन अब्जॉर्ब दिस वाटर एंड द प्लांट इट कैन be the plant it can use that water, right? Now what are the various adaptations in mountain habitat? I hope you have understood the adaptations of the desert habitat. Now we are going to move ahead with the mountain habitat. In mountainous regions, mostly the trees which are found, they are pine, fir, cedar, राइट, दिस काइंड ऑफ ट्रीज दे आर फाउंड। और माउंटेनियस एरियाज जो होते हैं दे मोस्टली रिमेन कवर्ड विद स्नो फॉर मोस्ट पार्ट ऑफ द ईयर, राइट। कुछ महीने मतलब यू कैन से 3 to 4 months दे रिमेन कवर्ड, जो विंटर मंथ्स होते हैं हमारे यहाँ के उसमें वो कम्प्लीटली दे रिमेन कवर्ड विद स्नो। स्टिल वी कैन फाइंड सम प्लांट्स एंड एनिमल्स ओवर द ईयर over here in these mountainous regions also. Pine and fir, they are big trees. अब यहाँ की trees की क्या adaptive features होते हैं? See, the trees over here, they have sloping branches. Branches जो होती हैं यहाँ के trees की, ये sloping होते हैं ताकि snow जो है उनकी leaves पे रुक नहीं पाए और वो slide off करे, नीचे की तरफ गिर जाए। Clear? Now the leaves of pine की जो leaves होती हैं, they are needle shaped. निडल सुई की शेप की होती है, ये देखो, दिस इज़ द पाइन, दिस इज़ फर एंड दिस इज सिडा, दे आर निडल शेप। दिस हेल्प्स द रेन वाटर एंड स्नो टू स्लाइड ऑफ इजिली, वो रिटेन नहीं कर सकते पानी को, दे डोंट वॉन्ट टू रिटेन द स्नो और द वाटर, दे वॉन्ट टू स्लाइड इट ऑफ, राइट, बिकॉज ऑफ दैट दे आर हैविंग दिस पर्टिकुलर शेप, स्लोपिंग होते हैं, निडल लाइक ब्रांचेज होती हैं, क्लियर, एंड दे हेल्प द वाटर टू स्लाइड ऑफ। ठीक है, क्योंकि ग्राउंड सर्फेस जो होता है वो बहुत पथरीला होता है, माउंटेन्स मीन्स पत्थरों के बने हुए। ठीक है, नाउ एनिमल्स, नाउ विच ऑल एनिमल्स वी कैन फाइंड इन दिस पर्टिकुलर रीजन? याक, माउंटेन गोट्स, दिस आर सर्टन एनिमल्स विच वी कैन फाउंड इन दीज एरियाज। अब याक की जो स्किन होती है वो बहुत थिक होती है और वो फर से कवर्ड होती है। ये फर किस में हेल्प करता है? हेल्प करता है उनकी बॉडी को वॉर्म रखने में, ठीक है, टू प्रोटेक्ट इट फ्रॉम कोल्ड। अब इसी तरीके से माउंटेन गोट की बॉडी पे भी फर होता है और उसकी तो फीट और टोस पे भी फर रहता है। और इन एनिमल्स, जो एनिमल माउंटेनियस एरियाज में या रीजन्स में पाए जाते हैं, दे आर हैविंग स्ट्रॉन्ग हूव्स। इनके जो टोज होते हैं उस पर स्ट्रॉन्ग हूव्स होते हैं ताकि वो माउंटेन्स पे ईजिली दे कैन रन, दे कैन मूव ऑन द रॉकी स्लोप्स ऑफ द माउंटेन्स। अब हूव्स क्या होते हैं, जैसे आपने हॉर्स के पैर देखे हैं, नीचे देखे हैं आपने, इट इज़ हार्ड, फाइन, हार्ड होता है नीचे का जो पोर्शन होता है, उसके जो टोज होते हैं उसका वहाँ का जो पोर्शन होता है नीचे का, इट इज़ वेरी हार्ड, बिकॉज ऑफ विच ओनली द हॉर्स इट इज़ ऑल्सो एबल टू वॉक ऑन द माउंटेन्स। हॉर्स भी माउंटेन्स पे, अगर आप वैष्णो देवी कभी गए हो तो आपको पता होगा कि वहाँ पे हॉर्सेस पे बैठ के मेनी अ पीपल दे मूव, सो दीज हॉर्सेज दे आर ऑल्सो हैविंग स्ट्रॉन्ग हूव्स बिकॉज ऑफ विच दे आर एबल टू वॉक ऑन द माउंटेन्स। क्लियर? सो दिस वॉज ऑल अबाउट द
adaptations which are found in the animals of the mountain habitat. Now, see, we all know that as we go higher and higher above the sea level, the oxygen content in the air, it becomes lesser. ठीक है, ऑक्सीजन का जो कंटेंट होता है एयर में वो कम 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 होता चला जाता है. सो द ब्लड, अब माउंटेन रीजन कोई फ्लैट राजस्थान में तो नहीं है, माउंटेनियस एरियाज राइट, वो तो जितने सी के लेवल से हम ऊपर जाएंगे वो सारे के सारे एरियाज ही हैं जो स्नो से कवर्ड रहते हैं, दे आर द माउंटेनियस रीजन्स राइट. सो द ब्लड ऑफ मोस्ट ऑफ द एनिमल्स विच आर फाउंड ओवर हियर, दे कंटेन मोर रेड ब्लड सेल्स, इनके पास ज़्यादा रेड ब्लड सेल्स होते हैं. रेड ब्लड सेल्स क्या करते हैं, रेड ब्लड सेल्स चिल्ड्रन, दे आर द मेन, एज यू हैव स्टडीड और यू विल स्टडी नाउ दैट रेड ब्लड सेल्स, दे आर द करियर्स ऑफ, दे आर द कैरियर्स ऑफ ऑक्सीजन, दे आर द वंस हु कैरी द ऑक्सीजन इन द होल बॉडी. तो ये रेड ब्लड सेल्स ज़्यादा होते हैं जिसकी वजह से उनके अंदर ऑक्सीजन का जो लेवल होता है वो ऑलरेडी ज़्यादा होता है. This helps them to breathe in sufficient oxygen even when the air pressure is low. इसी की वजह से वो आराम से breathe कर पाते हैं जब वो heights पे भी चले जाएं तब भी. Now one more feature which is left of the mountainous habitats. Now see what happens, many animals they go for a long winter sleep when the temperatures are very very low. मतलब जो जब हमारे यहाँ पे विंटर होता है जैसे दिसंबर जनवरी फरवरी राइट, ड्यूरिंग दीज मंथ्स सम ऑफ द एनिमल्स दे गो फॉर अ लॉन्ग विंटर स्लीप. इन दिस वे दे कंजर्व देयर एनर्जी एंड सर्वाइव द विंटर विदाउट एनी फूड. फ्रॉग्स और हेजहॉग्स जो हैं इस तरीके के एग्जाम्पल्स हैं, इस तरीके के एनिमल्स हैं विच हाइबरनेट, और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इट इज़ नोन एज हाइबरनेशन. द विंटर, द लॉन्ग स्लीप ऑफ द विंटर, इट इज़ नोन एज हाइबरनेशन. तो इस तरीके से वो एनिमल्स जो क्या करते हैं, वो अपनी एनर्जी को कंजर्व करते हैं, इसकी वजह से उनको फूड की रिक्वायरमेंट भी नहीं होती एंड दे रिमेन एंड दे स्टोर देयर एनर्जी. ओके चिल्ड्रेन, सो दिस वॉज ऑल फॉर टूडे. द रिमेनिंग पोर्शन, द लास्ट पोर्शन ऑफ द चैप्टर आई विल कम्प्लीट इन द नेक्स्ट लेक्चर. ओके, थैंक यू.